वेलकम टू कुकिंग मास्टर होम। आज मैं आपको स्टेक बनाना सिखा रही हूँ। स्टेक बनाने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर करना ना भूलें। चलिए स्टेक की जानिब चलते हैं। स्टेक बनाने के लिए हमें यहाँ 1 kg बोनलेस हमने अंडरकट काट लिया था। साथ ही हमें जो चाहिए होगा, यहाँ मैंने फुल प्याली धनिया लिया है। इसके साथ हमें जो चाहिए होगा 3 and 4 ग्रीन चिली। यहाँ हमें टेस्ट के मुताबिक ब्लू बैंड चाहिए होगा। यहाँ हमें 2 अदद लेमन चाहिए होंगे। सीजलिंग में हमें 1 टेबल स्पून रेड चिली, 1 टेबल स्पून ब्लैक पेपर फुल वाले, 1 टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, 1 टेबल स्पून सॉल्ट, 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 टेबल स्पून ओरिगानो। यहाँ हमने नेशनल का सोया एंड चिल्ली सॉस लिया है, जो बहुत अच्छा है, घर पर लाएं और इस्तेमाल करें। साथ ही यहाँ हमने नेशनल का केचप लिया है। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर करना ना भूलें। यहाँ हम एक बाउल ले लेंगे जिसके अंदर धनिया ऐड करेंगे। साथ ही यहाँ 3 अदद ग्रीन चिली, साथ ही यहाँ 1 अदद लेमन, अगर इसमें रस ज़्यादा हो तो आप 1 अदद डालें, अगर रस ना हो तो 2 डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। इसमें लहसुन अदरक, अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये मिक्सचर हमने ग्राइंड कर लिया है। अब इसके अंदर सीजलिंग ऐड करेंगे। सबसे पहले रेड चिली, गरम मसाला 1 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून सॉल्ट, साथ ही हमें जो चाहिए होगा ब्लैक पेपर, यहाँ हमें हल्दी चाहिए होगी। अब इसको अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें कचरी पाउडर ऐड करेंगे। गोश्त को गलाने के लिए अब इसको दोबारा से मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हम एक एक करके पीस डाल देंगे। और इसको अच्छा सा मैरिनेट कर लेंगे। इसको मैरिनेट करने के लिए आधा घंटा रख देंगे। सॉस बनाने के लिए यहाँ हम एक फ्राई पैन ले लेंगे जिसके अंदर हम केचप ऐड करेंगे। केचप आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। साथ ही यहाँ चिली सॉस डार्क वाला नेशनल का, साथ ही यहाँ डार्क वाला सोया सॉस, इसमें थोड़ा सा ओरिगानो, इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको थोड़ा सा पका लेंगे। अब इसको हम पका लेंगे अच्छा सा, ये पकती रहेगी। सॉस हमारी रेडी है। अब हम दूसरी तरफ हमारा मैरिनेट मिक्सचर हम फ्राई करेंगे। यहाँ हम एक फ्राई पैन ले लेंगे जिसके अंदर हम ऑयल ऐड करेंगे। और इसको थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। अब इसमें एक एक के स्टेक ऐड करेंगे। इसको 5 मिनट
हल्की आंच पे पकाएंगे। इसको ढक देंगे और 5 मिनट इसको हल्की आंच पे पकाएंगे। अब इसको यहाँ हम भेज देंगे। अब इसको पलटेंगे। इसमें से ढक्कन लगा देंगे। ये हमारा पक रहा है। अब इसको पलटेंगे ताकि दोनों जगह से अच्छी तरह जल जाए। ये हमारी फ्राई हो चुकी है। अब इसको निकाल लेंगे हम एक एक करके और बाकी सारी फ्राई कर लेंगे। वो हमने निकाल लिया। इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। इसको ढक देंगे। हमें गार्निशिंग के लिए जो सब्जियां चाहिए होंगी उसमें हमने रिंग वाले प्याज काट लिए, साथ ही 1 अदद गाजर ले ली, साथ ही 1 अदद शिमला मिर्च ले ली। ये हमारे पत्ते हैं। ये हमारा रेडी है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल देंगे एक करके। और इसी तेल में हम अपनी वेजिटेबल्स फ्राई करेंगे। ये वाले प्याज, शिमला मिर्च और गाजर। तो हल्का हल्का कलर देंगे। अब इसको हम डिश आउट करने के लिए एक पैन लेंगे, ग्रिल। यहाँ हम ग्रिल पैन ले लेंगे जिसको हम तेज फ्लेम पर गर्म करेंगे और इसमें मक्खन ऐड करेंगे। इसमें मक्खन डालेंगे। साथ ही इसको ब्रश कर लेंगे। मक्खन जलना नहीं चाहिए। और हम इसमें हमारी वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। इसमें स्टेक रखेंगे।